ये है सोना जी, वो है मीना जी। दोनों ने एक ही समय एक ही ब्रांड का वॉशिंग मशीन खरीदा था। सोना जी खुशी से कपड़ों को सुखा रही है, पर मीना जी कपड़ों को हाथ से क्यों धो रही है? अच्छा, सोना जी ने अपने वॉशिंग मशीन को दिया एवरेस्ट स्टेबलाइजर की सुरक्षा, मगर मीना जी ने स्टेबलाइजर के बारे में ध्यान ही नहीं दिया। इसलिए सोना जी हैप्पी और मीना जी अनहैप्पी। वॉशिंग मशीन के विषय में उपेक्षा न करें, समस्या के साथ न जिएं। एवरेस्ट वॉशिंग मशीन स्टेबलाइजर।